नमस्कार, जेएमपी वेदर चैनल पर एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का स्वागत है। 6 जुलाई 2021 को कैसा रहेगा मौसम का मिजाज, इसके बारे में इस वीडियो में विस्तार से बताने वाले हैं। 8 जुलाई से दक्षिण पश्चिम मानसून आगे बढ़ने की संभावना बन रही है। वही मानसून फिलहाल देश के कई राज्यों में कमज़ोर बना हुआ है, जिसके चलते पश्चिम और मध्य भारत में जहां पर फसल बो दी गई है, सूखे जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। देश भर में 1 जुलाई से अब तक बारिश की बात की जाए तो पूर्वी भारत में सामान्य बारिश हुई है, जबकि उत्तर पश्चिम भारत में 4% कम बारिश दर्ज की गई है। मध्य भारत में 1% बारिश कम हुई है और दक्षिण भारत की बात की जाए तो यहाँ पर 3% अधिक बारिश दर्ज की गई। इस प्रकार देश में सामान्य बारिश 1 जुलाई से अब तक दर्ज की गई है। वहीं देश भर में पिछले 24 घंटों के दौरान 38% कम बारिश दर्ज की गई है। इस प्रकार पूर्वी भारत के छत्तीसगढ़, उड़ीसा, दक्षिण भारत के रायलसीमा, दक्षिणी कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल में पिछले 24 घंटों के दौरान काफ़ी भारी बारिश देखी गई, जबकि उत्तर पूर्वी राजस्थान के कुछ जिलों में, जम्मू डिवीजन समेत हिमाचल प्रदेश में भी अच्छी बारिश दर्ज की गई। इसके अलावा पूर्वोत्तर राज्य पूर्वी भारत के भी शेष इलाकों में कई स्थानों पर बारिश हुई है। लाइव लाइटनिंग में देख सकते हैं आप। 5 जुलाई शाम को उत्तर पूर्वी राजस्थान, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा के उत्तरी क्षेत्र, विदर्भ समेत मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र के दक्षिणी क्षेत्र में भी गरज चमक के साथ बारिश की स्थिति बनी हुई थी। मौसम प्रणालियों की बात की जाए तो दक्षिणी पाकिस्तान से लगे हुए पश्चिमी राजस्थान पर एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है। ऐसा ही चक्रवाती हवा का क्षेत्र उड़ीसा के दक्षिणी उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश के आसपास बना हुआ है। वहीं दक्षिणी कर्नाटक, रायलसीमा के आसपास भी एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है। वहीं मानसूनी ट्रप की बात की जाए तो गांगे पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के सीमा से लगे हुए क्षेत्रों से लेकर उत्तर प्रदेश के तराई वाले क्षेत्र उत्तराखंड तक मानसूनी ट्रप बनी हुई है। भाई एक और उत्तर दक्षिणी ट्रप पश्चिमी मध्य प्रदेश से गोवा तक बनी हुई है। इन सब परिस्थितियों के बीच मानसून पश्चिम भारत में रुका हुआ है। इसके आगे बढ़ने के लिए भी परिस्थितियां 2-3 दिनों के बाद अनुकूल बन रही है। वहीं इसके अलावा देश के कई राज्यों में बंगाल की खाड़ी में भी लगातार कम दबाव के क्षेत्र बनने के लिए परिस्थितियां अनुकूल बन रही है और दक्षिण पश्चिम मानसून 10 जुलाई के बाद देश के सभी राज्यों में सक्रिय होने वाला है। आइए 24 घंटों के दौरान कैसा रहेगा देश भर में मौसम का मिजाज, इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। 6 जुलाई 2021 को कैसा रहेगा देश भर में मौसम का मिजाज, इसके बारे में आइए विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले उत्तर पश्चिम भारत की बात करते हैं, जहां पर लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान में अनेक हिस्सों में बारिश देखी जा सकती है। इसी प्रकार जम्मू डिवीजन, उत्तराखंड के भी अनेक क्षेत्रों में बारिश होगी, जबकि हिमाचल प्रदेश और उत्तर पूर्वी राजस्थान में काफ़ी हल्की बारिश की संभावना है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़ समेत पूर्वी पश्चिमी उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में मौसम साफ रहेगा, जबकि दक्षिणी हरियाणा, दिल्ली के आसपास गरज के साथ तेज हवाएं चल सकती है। इसी प्रकार उत्तर प्रदेश के उत्तर पूर्वी तराई वाले क्षेत्रों में 1-2 स्थानों पर गरज के साथ हल्की बारिश की संभावना बनी हुई है। वहीं राजस्थान के पूर्वी क्षेत्र कोटा, उदयपुर, प्रतापगढ़ समेत उत्तर पूर्वी राजस्थान, अलवर, सीकर जिले के आसपास भी गरज के साथ हल्की बारिश की उम्मीद है। कई स्थानों पर आंधी चल सकती है, जबकि पश्चिमी राजस्थान में मौसम साफ रहेगा। पंजाब, हरियाणा समेत दिल्ली, चंडीगढ़ में दक्षिण पश्चिम मानसून जल्दी सक्रिय होने वाला है। 8 जुलाई से जहां पर बारिश की शुरुआत होगी, 10 जुलाई तक दक्षिण पश्चिमी मानसून राजस्थान समेत सभी शेष भागों में मानसून दस्तक दे सकता है। ये जानकारी भारत मौसम विज्ञान विभाग ने आज दी है। वहीं मध्य भारत की बात करते हैं, पश्चिमी मध्य प्रदेश समेत पूर्वी मध्य प्रदेश में भी गरज के साथ हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना दिख रही है। पश्चिमी मध्य प्रदेश के इंदौर, उज्जैन, रतलाम, नीमच समेत खंडवा, खरगोन के में गरज के साथ हल्की बारिश या बूंदाबांदी देखी जा सकती है। पूर्वी मध्य प्रदेश के विदिशा, सागर, दमोह, होशंगाबाद समेत रायसेन, छिंदवाड़ा, जबलपुर के 1-2 स्थानों पर गरज के साथ हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना बनी हुई रहेगी। इसी प्रकार उत्तरी छत्तीसगढ़, मराठवाड़ा के पूर्वी क्षेत्र, मध्य महाराष्ट्र के दक्षिणी क्षेत्र में गरज के साथ हल्की बारिश की संभावना है। विदर्भ, दक्षिणी छत्तीसगढ़, कोंकण, गोवा के कुछ स्थानों पर तेज बारिश भी देखी जा सकती है, जहां पर अनेक हिस्सों में बारिश बनी रहेगी। गुजरात के दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में काफ़ी हल्की बारिश की उम्मीद है। गुजरात के शेष भागों, सौराष्ट्र, कच्छ में मौसम फिलहाल 2 से 3 दिनों तक साफ ही बना रहेगा। पूर्वी भारत की बात करते हैं, जहां पर बिहार के उत्तर पूर्वी तराई वाले क्षेत्र, पूर्णिया, भागलपुर के आसपास तेज बारिश हो सकती है, जबकि बिहार के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र, पटना, रोहतास जिले के आसपास मौसम साफ बना रह सकता है। झारखंड, गांगे पश्चिम बंगाल, उड़ीसा में हल्की से मध्यम बारिश होने, गरज के साथ बिजलियों की चमक के साथ तेज तूफानी हवाएं भी चल सकती हैं। उड़ीसा के दक्षिणी पश्चिमी भागों समेत गांगे पश्चिम बंगाल के 1-2 स्थानों पर तेज बारिश भी देखी जा सकती है। उप हिमालय पश्चिम बंगाल, सिक्किम में भारी बारिश की संभावना है। पूर्वोत्तर राज्यों के असम, मेघालय, त्रिपुरा में काफ़ी भारी बारिश की उम्मीद है। शेष भागों में
में भी भारी बारिश की स्थिति बनी रहेगी। दक्षिण भारत की बात करते हैं, जहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह, केरल, तटीय दक्षिणी कर्नाटक, उत्तरी आंतरिक कर्नाटक समेत तेलंगाना, उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश, लक्षद्वीप समूह में कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। तमिलनाडु में भी हल्की से मध्यम बारिश देखी जा सकती है।